நன்றி நன்றி. خواتین و حضرات، السلام علیکم. رات گئے کی پرونق ٹرانسمیشن کے ساتھ ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اس ٹرانسمیشن میں آپ سے ہمارا رابطہ رہ سکتا ہے فیس بک کے ذریعے، ای میل کے ذریعے، ٹویٹر کے ذریعے اور لائیو کالز کے ذریعے. فیس بک پہ ہمارا پیج ہے رات گئے، ٹویٹر ہینڈل ہے وہ بھی رات گئے ہے، اور ہمارا ای میل ایڈریس ہے رات گئے @ptv.com.pk. جس نمبر پر آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں وہ آپ کی اسکرینس پر سامنے آ رہا ہوگا، اس کو ڈائل کیجئے اور اس پروگرام میں شریک ہوئیے. اس پروگرام میں جیسا کہ آپ کو پتا ہے، ہم دانشوروں کو بلاتے ہیں، مصوروں کو، پینٹرز کو اور شاعروں کو، گلوکاروں کو، اور ان سے ادب کے، فنون کے نئے رجحانات کے بارے میں بات کرتے ہیں. اس پروگرام میں لوگوں نے کیا جواب دیا اس سے قطع نظر. ہمارے ہاں یہ بڑا دلچسپ فیشن ہے نئی نسل سے مایوس ہونے کا. نئے لوگ جو کام کر رہے ہیں اس کو اپریشیٹ خال خال ہی کیا جاتا ہے. اب اسے اتفاق کہیے یا کیا کہ جو لوگ ہمارے پروگرام میں آئے اور وہ تدریس کے شعبے سے بھی اگر منسلک رہے تو انہوں نے بڑی امید دلائی اور اس بات کا حوصلہ دیا کہ جو نئے کام کرنے والے ہیں، بے شک وہ شعر لکھ رہے ہیں یا تصویر بنا رہے ہیں یا کوئی موسیقی کے فن سے وابستہ ہیں، وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اس نوجوان نسل سے ہمیں اپنے فنون کے حوالے سے بھی بہت سی امیدیں وابستہ رکھنی ہیں. عام سی بات ہے، لوگ یہ کہہ کر ایک طرف ہو جاتے ہیں کہ بھئی اس دور میں اب نہ فیض رہا، نہ مجید امجد رہا، نہ منیر نیازی رہے، نہ صادقین رہے. یہ بات بالکل صحیح ہے. یہ بہت بڑے بڑے لوگ تھے، بہت بڑے بڑے نام تھے اور ان کا کنٹریبیوشن بھی بہت زیادہ تھا. لیکن ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں سے آپ آج مل رہے ہوں، جنہوں نے اپنے فن کا آغاز ابھی کیا ہو یا جو اتنے معروف نہ ہوں، ان کے اندر بھی کوئی فیض، فراز، مجید امجد چھپا ہوا ہو. اسی طرح صادقین کے طرح کے رنگ کسی اور کینوس پر بکھر رہے ہوں. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایسے لوگوں سے آپ کو متعارف ضرور کروایا جائے. آج بھی حسب روایت ہمارے پروگرام میں ایک شاعر ہیں، اور کیا کمال کے شاعر ہیں، اور ایک خاتون ہے جن کا تعلق جو ہے پینٹنگ سے ہے. رنگوں کے بارے میں ان کی جانکاری ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے، ان کے فن سے استفادہ کریں گے، اور ایک بہت خوبصورت آواز ہے جو اس رات کو، رات کے اس لمحے کو مزید پر رونق بنائے گی. اپنے مہمانوں سے آپ کا تعارف کروانا ہے، لیکن ایک بریک کے بعد.
جی خواتین و حضرات، ایک دفعہ پھر آپ کو رات گئے کی اس پر رونق ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے مہمان اپنی نشستوں پہ تشریف رکھتے ہیں. اب تعارف کا مرحلہ ہے. ہمارے جو پہلے دوست ہیں، شاعر تو بہت کمال کے ہیں، کالم بھی لکھتے ہیں، بہت اچھا کالم لکھتے ہیں. 3 کتابیں لکھیں، ہر کتاب کو بہت سارے ایوارڈ سے، اعزازات سے نوازا گیا، لیکن شاید وہ ایوارڈ اور اعزاز اتنے اہم نہیں تھے. ساری دنیا میں یہ اپنے شعر کی خوبصورتی کی وجہ سے پہچانے جاتے ہیں. ہمارے بہت اچھے دوست بھی ہیں، ان کا مزید تعارف گفتگو کے دوران ہو جائے گا. میں بہت شکر گزار ہوں سعود عثمانی صاحب کا کہ وہ آج تشریف لائے. آپ کا بہت شکریہ. بہت شکریہ ہمارا، بہت شکریہ. اور دوسری مہمان ہیں، انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہے ویژول آرٹس میں. اچھا، ہمیں کبھی پی ایچ ڈی بھی نہیں سمجھ آئی تو ویژول آرٹس تو بالکل سمجھ نہیں آتا، لیکن ان کے کام کی ایک دنیا معترف ہے. اور انہوں نے سارک ممالک کے حوالے سے بھی بہت زیادہ کام کیا ہوا ہے. مزید تفصیلات آپ کو یہ خود بتائیں تو بہتر ہے. ڈاکٹر سمیرہ جواد، آپ کا بہت شکریہ آپ اس ٹرانسمیشن میں تشریف لائے. اس سے پہلے کہ میں آج کی سنگر کا تعارف کراؤں، میں یہ بتانا بہت ضروری سمجھتا ہوں اور اپنے لیے باعث عزت سمجھتا ہوں کہ جو رات گئے کا میوزک کا انتظام اور انسرام ہے وہ پہلے مجاہد صاحب کر رہے تھے اور بہت اچھا کر رہے تھے. اب یہ محسن رضا صاحب نے سنبھال لیا ہے. اور محسن رضا صاحب کو آپ جانتے ہیں، پاکستان کے میوزک میں ان کا بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے. حکومت نے بھی اس بات کو ریئلائز کیا اور ستارہ امتیاز سے انہیں نوازا گیا ہے. میری بڑی خواہش ہے کہ جیسے جیسے یہ پروگرام آگے بڑھے گا، کسی دن ہم مجاہد صاحب سے، محسن صاحب سے درخواست کریں گے کہ وہ یہاں مہمانوں کی نشست پر بیٹھیں اور ان سے بات کی جائے. اور جو ہماری سنگر ہیں آج کی، بہت بڑا نام. گلوکار کا تعارف کروانا بہت مشکل ہوتا ہے، اس لیے کہ آپ جو مرضی کہہ دیں اس کے تعریف میں، اگر وہ اچھا نہیں گا رہا تو تعریف کے سب لفظ ضائع ہوتے ہیں. ہماری آج کی جو گلوکارہ ہیں، ان کے لیے زیادہ لفظوں کی ضرورت نہیں ہے. ان کا نام، ان کا کام ہی ان کی شناخت ہے. میں بہت شکر گزار ہوں سائمہ جہاں صاحبہ آپ کا، آپ اس ٹرانسمیشن میں تشریف لائیں. اور مجھے بڑی امید ہے کہ آپ اتنا اچھا گائیں گی کہ یہ ٹرانسمیشن لوگوں کو ہمیشہ یاد رہے. بہت شکریہ سعود بھائی. میرے لیے بڑی عزت کی بات ہے آپ جیسے دانشوروں سے بات کرنے کا موقع ملتا ہے اس ٹرانسمیشن میں. کیسا لگ رہا ہے آپ کو رات گئے میں آ کے؟ بہت اچھا. سب سے پہلے تو عمار، میں یہ شکریہ ادا کروں کہ یہ پروگرام رات گئے، پہلے بھی جب یہ نشر ہوتا تھا تو میرے پسندیدہ ترین پروگراموں میں تھا. اور جب آپ نے اس کو شروع کیا تھا تو اس وقت میں شاید کوئی اور پروگرام نہ دیکھتا تھا، لیکن یہ رات گئے ضرور دیکھتا تھا. اور اب پھر اس کا دوبارہ جو اس یہ جاری کیا گیا، اس کی مجھے خوشی. اور اس میں میں بطور مہمان آپ کے ساتھ آنا، آپ سے ایک میرا دلی رشتہ پہلے سے ہے، پھر آپ کی جو تخلیقی سائڈ ہے اس کا میں معترف رہا ہوں، تو آپ کے ساتھ بیٹھنا اور اس پروگرام میں بیٹھنا میرے لیے خوشی کی بات ہے. ٹھیک ہے، لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے اس پروگرام میں زیادہ سے زیادہ لائک لوگوں کے سامنے اپنی نالائکی کو چھپاؤں. میں بڑا ڈرا ہوا بیٹھا رہتا ہوں نا، کیونکہ سارے لائک لوگ ہوتے ہیں، انہیں پتہ نہ چل جائے نا. تو لیکن میں آپ کو ایک مبارک ضرور دینا چاہتا ہوں. یہ جو سیٹ آج میں دیکھ رہا ہوں، اس میں وہ سیڑھیاں نہیں ہیں جہاں سے آپ پہلے پچھلے سیٹ میں اترا کرتے تھے. اور میں بڑے چوکنا ہو کے وہ میں دیکھا کرتا تھا کہ کوئی کبھی کوئی ایسا تو نہیں ہو رہا ہے کہ آپ کو کوئی پاؤں سلپ ہو جائے. اس میں ایک موڑ بھی آتا تھا ان سیڑھیوں میں، اور میں ڈرتا تھا کہ کہیں کسی وقت لائیو پروگرام میں کوئی ایسا نہ ہو جائے. لیکن بڑی کامیابی سے آپ نے وہ موڑ طے کیے ہیں، اور بڑی کامیابی سے. میں ہمیشہ کامیابی سے سیڑھیاں اترا ہوں. لوگ سیڑھیاں چڑھ رہے ہوتے ہیں، میں بڑی کامیابی سے سیڑھیاں اترا ہوں. اچھا سمیرہ، کچھ یہ جس سبجیکٹ میں آپ نے پی ایچ ڈی کی ہے، ہمیں تو نہیں سمجھ آیا، آپ سمجھائیں نا ہمیں. ویسے اس سے پہلے کہ میں اپنے سبجیکٹ کی بات کروں، مجھے لگا کہ جو آپ کی بھی بات چل رہی تھی اس کا ایک جواب ضرور دوں کہ کامیابی سے سیڑھیاں اترنا زیادہ مشکل ہوتا ہے. اچھا، سیڑھیاں چڑھنے سے. اچھا بھلا لائق آدمی ہوں میں، آپ مانتے ہی نہیں. جی آپ نے پی ایچ ڈی کے حوالے سے پوچھا، تو ویژول آرٹس میں وائی دس پرٹیکولر فیلڈ؟ بہت ہی وہی جو کسی بھی آرٹسٹ کے پاس ایک جواب ہوتا ہے یوزلی، کیونکہ میں بچپن سے ہی اسی طرف میرا رجحان رہا. اور بہت چھوٹی سی تھی جب سے ڈرائنگس کر رہی تھی میں، اور میری بڑی بہن ہوتے تھے جو
बेसिकली तो वो कर रही होती थी काम और मैं उनके साथ साथ, जैसे छोटी बहनें कहीं किसी को कॉपी कर रही होती हैं, मैं उनके साथ साथ चलती थी, साथ साथ हम इकट्ठे रहते थे। ड्रॉ वो बहुत अच्छा करती थी और आज भी करती हैं, लेकिन बाई चांस वो साइंसेस की तरफ चली गई और मुझे मौका मिल गया कि मैं साइड पर आती। तो उनके साथ साथ काम करते करते मैं अपना एक साइड पे डेवलप करती रही और फाइनली फिर मैंने FA में आकर फाइन आर्ट्स का सब्जेक्ट पढ़ा और फिर उसके बाद BFA किया पंजाब यूनिवर्सिटी से, वहीं से मास्टर्स। और इसी तरह फिर मैं उससे भी ज़्यादा जो मेरा इंटरेस्ट था वो था कि यूजुअली फीमेल मास्टर्स करती हैं, जो जितने भी स्टूडेंट्स होती हैं, पढ़ा और उसके बाद कुछ नहीं किया, लेकिन बहुत कम ऐसी हैं जो कि बाद में प्रैक्टिस में आती हैं। तो मैंने अपनी प्रैक्टिस को कभी नहीं छोड़ा। अच्छा। और फिर उसके साथ साथ मैंने PhD के लिए भी अप्लाई किया और जब मैं टेस्ट देने गई तो मेरा ख्याल था कि, बल्कि मेरी दिल से दुआ थी कि मैं क्लियर ना करूँ टेस्ट, क्योंकि अगर मैंने इसको पास कर लिया तो मुझे एडमिशन लेना पड़ जाएगा। अच्छा, ये दुआ मेरे बारे में मेरे उस्ताद करते रहे। ठीक आप प्लीज कैरी ऑन। सो बेसिकली मुझे मेरे हस्बैंड ने ला के दिया कि ये देखो ऐड आया है PhD का यूनिवर्सिटी में, फाइन आर्ट्स में शुरू हो रहा है। अच्छा। तो अप्लाई करो। तो उन्होंने चाहा कि आप कहीं मसरूफ हो जाए। जी बिल्कुल। जी। सो नहीं, मैं ऑलरेडी जॉब तो टीचिंग में तो मैं थी ही, लेकिन मैंने तब दुआ की दिल से कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं टेस्ट क्लियर कर जाऊँ और मेरा एडमिशन हो जाए। और जब रिजल्ट आया तो शायद दूसरे या तीसरे नंबर पर मेरा नाम था। बहुत अच्छा। और कोई 50 कैंडिडेट थे जिन्होंने वो अप्लाई किया था उसके लिए। अब तो ज़ाहिर है मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी, तो फिर मैंने ज्वाइन किया और छोटे छोटे इस वक्त बच्चों के साथ मैंने बड़ा थोड़ा सा मुश्किल टाइम भी था, लेकिन इसको कंप्लीट किया। अच्छा। और अपनी प्रैक्टिस साथ जारी रखी, जिसको मैं ज़्यादा ऑन करती हूँ कि मैं एज एन आर्टिस्ट, मैंने जो कि मुश्किल होता है हमारी टीचिंग में, तो सभी फीमेल्स आ जाती हैं, पढ़ती हैं और फिर यूनिवर्सिटी से आए और फिर कॉलेज में पढ़ा रही हैं, लेकिन उसके साथ एज एन आर्टिस्ट अपने आप को इस्टेब्लिश करना और साथ साथ चीज़ों को लेके चलना थोड़ा सा मुश्किल था। लेकिन आई थिंक मेरी फैमिली, मेरे हस्बैंड, बच्चों की सपोर्ट और ख़ास तौर पे जो मैं कभी नहीं भूलूंगी कहना, मेरे पेरेंट्स, अम्मी और अब्बू, जिनकी वजह से मैं आज आपके सामने बैठी हूँ या शायद दुनिया में जहाँ भी जाती हूँ, अगर उनकी सपोर्ट बचपन से लेके मुझे ना होती, इवन PhD के दिनों में जैसे उन्होंने मेरे बच्चों को संभाला, तो शायद मैं ये भी ना कर सकती। सही। तो आई थिंक बहुत बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन। ठीक है, आपकी PhD के हवाले से सवाल दोबारा होगा कि उसकी व्हाई इट इज़ सो इम्पोर्टेंट टू स्टडी दैट सब्जेक्ट। सऊद भाई हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं। एक चीज़ मैं इनसे बड़ी फरमाइश करके सुनता हूँ और मैं ये चाहता हूँ, ये बहुत मकबूल होनी चाहिए, बहुत जब भी ये कहीं जाते हैं बड़ी फरमाइश होती है, लेकिन इससे ज़्यादा होनी चाहिए। इस कदर खूबसूरत चीज़ है, क्या रदीफ है, क्या तरन्नुम है, क्या मौजू है, मकबरा जहांगीर पे। मकबरा जहांगीर का मंजर क्या है वो ज़रा सुने अगर अता हो तो। जी बिल्कुल अमर, वो कुछ शेर और वो जिस कैफियत में मैंने वो लिखे थे और मुझे खुशी है कि वही कैफियत आप तक तरसील भी हुई और आपने वो समझी। मकबरा जहांगीर जिन लोगों ने देखा है उसमें एक ख़ास किस्म की उदासी और एक ख़ास किस्म की दिल गरिफ्तगी उसमें मौजूद है। तो मैंने कोशिश की उसको कैप्चर करने की। वो एक गज़ल की फॉर्म में कुछ शेर थे कि हुजरे शिकस्त दिल दर दीवार दम बखुद। हुजरे शिकस्त दिल दर दीवार दम बखुद, आराम गाह शाह के आसार दम बखुद। वाह वाह वाह। आराम गाह शाह के आसार दम बखुद, जकड़ा हुआ ज़मीने सतूनों का एक जुलूस। आहा यार क्या मंजर है। हुआ जमीने सतूनों का एक जुलूस, एक पल पे आके वक्त की रफ्तार दम बखुद। वाह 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 वाह। पल पे आके वक्त की रफ्तार दम बखुद, और अंदर की समत गिरती हुई दिल गरिफ्ता सिल। आहा वाह वाह। अंदर की समत गिरती हुई दिल गरिफ्ता सिल, बाहर के रुख झुके हुए मीनार दम बखुद। वाह वाह वाह। अंदर की समत गिरती हुई दिल गरिफ्ता सिल, बाहर के रुख झुके हुए मीनार दम बखुद, और ये संगे माह रंग के मरमर कहें जिसे। वाह वाह। ये संगे माह रंग के मरमर कहें जिसे, ये रोशनी सी बर्फ के उस पार दम बखुद। वाह वाह वाह। ये रोशनी सी बर्फ के उस पार दम बखुद,
और एक दूसरे को तकते हुए अक्सो आईना। एक दूसरे को तकते हुए, एक दूसरे को तकते हुए अक्सो आईना, इजहार मुंजमिद लबे गुफ्तार दम बखुद। वाह वाह वाह। इजहार मुंजमिद लबे गुफ्तार दम बखुद। और शेर सुनिए, मार के सकते में चार समत जिरह पोश जालियां। वाह वाह वाह। सकते में चार समत जिरह पोश जालियां, मेहराब की खिंची हुई तलवार दम बखुद। वाह वाह वाह। मेहराब की खिंची हुई तलवार दम बखुद। और सदियों से बादशाह यहाँ महवे ख्वाब है। सदियों से बादशाह यहाँ महवे ख्वाब है, सदियों से है लगा हुआ दरबार दम बखुद। वाह वाह वाह। सदियों से बादशाह यहाँ महवे ख्वाब है, सदियों से है लगा हुआ दरबार दम बखुद। और कुकू की गूंज फैली हुई चार सू मगर, कुकू की गूंज फैली हुई चार सू मगर, इस दास्तां का मरकजी किरदार दम बखुद। वाह वाह वाह। इस दास्तां का मरकजी किरदार दम बखुद। वाह वाह। हुजरे शिकस्ता दिल दरो दीवार दम बखुद, आराम गाहे शाह के आसार दम बखुद। बहुत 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 शुक्रिया। अब हम मौसीकी के सिलसिले की तरफ आएंगे और किस चीज से आगाज करेंगे, आपका फैसला है। एक बड़ी खूबसूरत गजल मैडम नूर जहां जी की, वो मैं आपकी नजर कर रही हूँ जी। प्लीज। किसी से तेरे फसाने को
बहुत खूबसूरत, बहुत ही अच्छा आपने गाया। और जिस तरह हम चाहते हैं ना कि इस महफिल का आगाज़ हो, जो कुछ सऊद साहब से सुना, जो बातें आपने की और जिस तरह आपने आगाज़ किया, यही रौनक है रात गए की। अच्छा, इनसे आपकी इजाज़त से कुछ बातें कर्ज़ हैं, वो उनसे करना ज़रूर। आपकी पहली किताब को अवार्ड मिला, बड़ी अच्छी बात, दूसरी किताब को भी अवार्ड मिला, ये कैसे होता है? मतलब हमारे एक दोस्त हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा किताबें लिखी, लिए अवार्ड नहीं मिला, उन्होंने और लिखी तो उन्हें सबसे ज़्यादा किताबें छपवाने का अवार्ड मिल गया। लेकिन पहली किताब को कैसे अवार्ड मिलता है? नहीं, सच बात ये मेरे लिए भी हैरान कन बात थी। एक तो मेरी कोई लॉबी नहीं थी, फिर एक न्यू कमर जो शायरी की दुनिया में बिल्कुल नौवारिद हो, तो उसकी पहली किताब को। अच्छा, आप हमारा आप भी जानते हैं कि ये मैं सन 1997 की बात कर रहा हूँ, उस वक्त की गैलेक्सी देखें जो मंजर पे मौजूद थी, जो जो लोग उस वक्त शायरी कर रहे थे और गज़ल गो जो मौजूद थे, तो उसमें एक एक नए आदमी का आना और उसको अवार्ड मिलना मेरे लिए भी हैरानी की बात थी। लेकिन मैं ये समझता हूँ ये एक अवार्ड नहीं था, 5 अवार्ड्स थे, इसलिए कि जो मुनसफीन की का पैनल था जजिस का, उसमें अहमद अदीम कासमी, मुश्ताक अहमद यूसफी, शौकत सिद्दीकी, मुशफिक ख्वाजा और इंतज़ार हुसैन। वाह वाह, अब ये 5 इतने बड़े नाम थे कि इनका किसी किताब को रिकमेंड करना या किसी किताब को अवार्ड के लिए मुसहिक करार देना, ये मेरे, मैं इसको 5 अवार्ड समझता हूँ। तो बात असल में ये है कि अवार्ड्स तो एक ज़ाहरी एक तहसीन और पजीराई का ज़रिया है, असल वो जो लोगों से आपको अप्रिसिएशन मिलती है या अपने अंदर से एक सरशारी जो फूटती है कोई गजल कहकर या कोई नज़म लिखकर, कोई कॉम्प्लीमेंट जो आपको याद हो। कॉम्प्लीमेंट्स बहुत मिले अम्मार, बहुत मुझे कॉम्प्लीमेंट्स मिले, मज़ामीन भी लिखे गए, लेकिन अब मैं सोचूं तो मुझे 2 जुमले ऐसे याद आते हैं कि जो मेरे लिए, मुझे हमेशा उस वक्त भी मुझे उनकी बहुत खुशी हुई थी और आज भी। एक तो मुशफिक ख्वाजा साहब का जुमला था, मुशफिक ख्वाजा साहब ने तहरीर भी लिखी और मुझसे कहा भी उन्होंने ज़ुबानी कि क्लासिकी रिवायत में रहते हुए, इसके दायरे में रहते हुए कोई मुनफरिद असलूब बना लेना नामुमकिनात में से है। आपने मौजज़ा किया है कि नामुमकिन को मुमकिन बना। वाह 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 वाह, तो ये बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट था। और मुशफिक ख्वाजा साहब का कॉम्प्लीमेंट, जो कि किसी को हम हुमा शुमा को वो गर्दानते नहीं थे और उस पर किसी की अप्रिसिएशन नहीं करते थे, तो ये यादगार है मेरे लिए। और इसी तरह अहमद नदीम कासमी साहब का एक जुमला मुझे याद आता है, मैं 1998 की बात है, मैं पहली बार हिंदुस्तान जा रहा था, तो कासमी साहब मोहब्बत करते थे बहुत, उन्होंने कुछ खतूत मुझे लिख कर दिए वहाँ के मुख्तलिफ लोगों के नाम कि आप जाएंगे तो ये मेरा ख़त उनको दीजिएगा तारुफ़, उसमें मेरे लिए कुछ तारुफ़ी और तारीफ़ी जुमले लिखे। तो उसमें एक जुमला रशीद हसन ख़ान साहब के नाम जो ख़त उन्होंने लिखा, उसमें एक जुमला लिखा कि मैं सऊद उस्मानी को एक गैर मामूली गज़ल को समझता हूँ। वाह वाह, तो ये भी मेरे लिए बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है। टेलीफोन लाइन पे भी लोग बात करना चाह रहे हैं, उनसे बात करते हैं, देखें किससे बात होती है। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम जनाब। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मेरे ख्याल में किसी से बात नहीं, किसी से बात नहीं। तो फिर हम ही बात करते हैं, हम ही बात करते हैं। अवार्ड्स का जिक्र हो रहा था कि ये यंग पेंटर्स अवार्ड क्या होता है? हमारे जो आपको 2 दफ़ा मिला? जी, मुझे 2 दफ़ा मिला, और उसके ये जो हमारी आर्ट्स काउंसिल है पंजाब लाहौर आर्ट्स काउंसिल, वो उन्होंने 1992 में ये सिलसिला शुरू किया था, जिसमें यंग जितने भी एक ख़ास एज लिमिट में रख के आर्टिस्ट थे उनको इनवाइट करते हैं और वो उनका काम डिस्प्ले किया जाता है। फिर एक
ڈسپلے بھی ہوتا ہے اور اس میں پھر وہ اس میں سلیکٹ کرتے ہیں کہ کون سے آرٹسٹ ہیں. ایج لیمٹ ہوتی ہے کوئی؟ ظاہر ہے وہ ینگ ینگ کے لیے تو کوئی 40 یا 40 سے بلو 35 اوکے. اس کے اس میں خواتین تو ساری شامل ہو سکتی ہیں. بالکل ہو سکتی ہیں. لیکن یہاں پر وہ کچھ اس کی ان کی شرائط ہیں جو کہ جس کی وجہ سے آپ یہ چھپا نہیں سکتے کہ کیا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ میری پارٹیسپیشن نہ صرف اس میں رہی, اس کے بعد بھی جیسے میں نے شروع میں ذکر کیا کہ میں اپنے آرٹ پریکٹس میں رہی ٹیچنگ کے ساتھ ساتھ. پنجاب یونیورسٹی میں پڑھاتے ہوئے بھی مجھے کافی عرصہ ہو گیا, اور یہاں پر جو مجھے لگتا ہے کہ جو میں نے اس ٹائم ایکسپیرینس کیا کہ کس طرح کے آرٹسٹ ہیں جو ایوارڈ لے سکتے ہیں, اور آپ یہ کوشش کرتے ہیں کہ میرے اسٹوڈنٹس یا جو بچے میرے ساتھ سیکھ رہے ہیں مجھ سے ان کو اس کے لیے تیار کیا جائے کہ وہ وہاں پہ جا کے ایوارڈ لیں. اور بہت خوشی کی بات ہے کہ ہر سال میرے اسٹوڈنٹس کوئی نہ کوئی جو فرسٹ تھری میں سے ایوارڈ لے کر آتے ہیں, اور جس پہ مجھے اس سے بھی کہیں زیادہ خوشی ہوتی ہے جتنا میں نے کبھی خود لیا تھا. صحیح صحیح, ظاہر ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو جی اتنا آگے بڑھتے ہوئے. سولو ایگزیبیشنز بھی کی ہیں آپ نے؟ جی میں نے ملک سے باہر بھی اور پاکستان میں بھی. جس میں کہاں کہاں کی؟ میں نے انگلینڈ اپنے شوز کیے اس کے دو تین شہروں میں, بلکہ لنڈن, برمنگھم اور پھر والسال. اس طرح سے میں نے رگبی شہر جو کہ کافی یونیورسٹیز اور اس آرٹ کا ہب ہے وہاں پر میں نے شو کیا. اور وہاں کی جو بڑی انٹرسٹنگ بات جو مجھے لگی اس وقت, بڑا مجھے اچھا فیل ہوا جب ہماری یوزلی جب ہم کوئی شو کرتے ہیں تو کسی کو چیف گیسٹ بناتے ہیں, تو اس وقت جو وہاں کی میئر تھے وہ ایک فیمیل تھیں اور وہ تھیں انڈین. انہوں نے آ کر اس کی اوپننگ کی تھی. ایک تو وہ فیمیل تھی, دوسری وہ انڈیا سے تھیں, اور ہمیں ایشیا سے جیسے ہم ان کو اون کرتے ہیں کہ ہمارے ایک شہر کی میئر جو ہیں وہ ایک فیمیل ہیں. اور انہوں نے پھر اس کام کو میرے بہت اپریشیٹ کیا, اور وہاں کے نیوز پیپرز میں بھی بہت اچھی طرح اس کو کوریج ملی. اس کے علاوہ میں نے کراچی میں, میرا ابھی نومبر 2016 میں ہوا, دیٹ واز سولو. اور پھر اسلام آباد اور لاہور میں آل ٹوگیدر 9 شوز میں اب تک کر چکی ہوں, جس میں 3 ملک سے باہر. بہت بڑا نمبر ہے. بہت بڑی, جی سولو کے لحاظ سے ضرور بہت بڑا نمبر ہے. اچھا میں کچھ آپ سے بات کروں گا کہ ایگزیبیشن کرنا پاکستان جیسے ملک میں کیسا عمل ہے, لیکن اس سے پہلے میں چاہ رہا ہوں کہ سعود بھائی سے کچھ سنیں. ضرور. بہت بالکل. میں ایک غزل جی, بسم اللہ. ایک غزل ہے جو اتفاق سے یہاں میں اسٹوڈیو میں آیا تو مجھے کسی نے فرمائش کی, تو پہلے وہی میں سنا دیتا ہوں کہ ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا. ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا, تیرا تو کچھ گیا نہیں مارا تو میں. واہ واہ. ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا, تیرا تو کچھ گیا نہیں مارا تو میں گیا. جب تک میں تیرے پاس تھا بس تیرے پاس تھا. جب تک میں تیرے پاس تھا بس تیرے پاس تھا, تو نے مجھے زمین پہ اتارا تو میں گیا. واہ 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 واہ. تو نے مجھے زمین پہ اتارا تو میں گیا, اور شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان کو. آہا کیا منظر ہے یار. شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان کو, چھوٹا جو ہاتھ سے یہ کنارا تو میں گیا. واہ واہ. شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان کو, چھوٹا جو ہاتھ سے یہ کنارا تو میں گیا. شیر سنیے مار کے, اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر. آہا کیا اچھی بات. اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر, دشمن نے بھی مدد کو پکارا تو میں گیا. واہ واہ واہ. یہ شیر دوبارہ سن. بہت شکریہ. اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر, دشمن نے بھی مدد کو پکارا تو میں گیا. واہ. اور آخری شعر اس غزل کا کہ تیری شکست اصل میں میری شکست ہے. آہا. تیری شکست اصل میں میری شکست ہے, تو مجھ سے ایک بار بھی ہارا تو میں گیا. واہ واہ واہ. واہ واہ. تیری شکست اصل میں میری شکست ہے, تو مجھ سے ایک بار بھی ہارا تو میں گیا. ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا,
تیرا تو کچھ گیا نہیں مارا تو میں. واہ واہ بہت اچھے بہت اچھے. اس کی تعریف کے لیے نا لفظ کافی نہیں ہے, ساز درکار. ساز درکار. آپ کیا سنائیں گے؟ میں اب آپ کو ایک اور غزل سنا رہی ہوں ناصر کاظمی کی. واہ. Thank you.
राइट सर, राइट सर. जी नाज़रीन, अभी ब्रेक से पहले साइमा जहां ने मुस्तफ़ा ज़ैदी की गज़ल को जिस तरह परफॉर्म किया, कमाल ही कर दिया, बहुत लुत्फ़ आ रहा. अच्छा, एक सवाल साइमा हम अपने मेहमानों से ज़रूर पूछते हैं और वो पूछना भी चाहिए कि ये सारे बड़े लोग होते हैं लेकिन इनकी बड़े बड़े लोगों से मुलाकात रही होती है, तो बाज़ औक़ात कोई दिलचस्प वाक़या किसी फंक्शन का, किसी मुशायरे का, या कोई कॉम्प्लीमेंट कोई किसी के हवाले से, कोई बात सऊद भाई है जहन में इस तरह की जिन मशाहिर से आपकी मुलाकात हुई? बहुत वाक़यात हैं और सच बात यह कि कोई एक नहीं है. और मुझे एक मसलन एक वाक़या मैं आपको बताऊं कि एक बार अहमद फराज साहब और अमजद इस्लाम अमजद साहब और मैं और कराची से अमरीन हसीब अम्बर जो शायर हैं जी जी, हम लोग हिंदुस्तान गए उदयपुर एक मुशायरे के लिए राजस्थान में. तो वो नई जगह थी और वहाँ पे इससे पहले जाना नहीं हुआ था. तो जिस होटल में उन्होंने हमें ठहराया और इंडियन पोइट्स भी वहीं थे, तो वो बहुत अच्छा स्टैंडर्ड का होटल था. लेकिन एक अजीब उसकी बात ये थी कि उसकी बिल्कुल एंट्रेंस पर एक शहद की मक्खियों का छत्ता बहुत बड़ा, अच्छा बिल्कुल एंट्रेंस पर मौजूद था और वो मक्खियाँ सैकड़ों हजारों की तादाद में घूमती रहती थी, बहुत खतरनाक था. और हम शुरू में तो बड़े डरे, तो हमने उनसे पूछा होटल वालों से कि आप ये क्यों यहाँ लगाया हुआ है? तो वो कहने लगे जनाब ये तो बड़ा नेक शगुन है, अगर किसी जगह शहद की मक्खी छत्ता बना ले तो इसका मतलब है तो ये तो बरकत है, मालो दौलत है, तो हम तो इसको नहीं छेड़ते लेकिन आपको कुछ नहीं कहेंगे, फिक्र ना करें. अच्छा, खैर ये एक ज़िमनी बात थी. असल जो बात बताने लगा, उस एंट्रेंस से बाहर बहुत बड़ा लॉन था जहाँ हम खाने और चाय के लिए बैठते थे. तो एक बार वहाँ बैठे हुए थे, फराज साहब भी थे, अमजद साहब भी, और हम सब इंडियन पोइट्स में शहरियार साहब अलीगढ़ के वो भी थे. मैं वीडियो बना रहा था. तो आपको याद होगा फराज साहब की बड़ी मशहूर गजल के सुना है लोग, हाँ, उसे आग भर के देखते बिल्कुल हैं. तो उसके शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं, सुना है दिन में उसे तितलियाँ सताती हैं, सुना है रात को जुगनू ठहर के देखते हैं. मैं वीडियो बनाते बनाते मैंने देखा कि 5-7 मक्खियां फराज साहब के गिर्द मंडला रही हैं. अच्छा, और फराज साहब तंग हैं उनसे, कभी वो उसको उड़ा रहे हैं कभी दाएं बाएं कर रहे हैं लेकिन वो मक्खियां टल नहीं रही. तो मैंने वीडियो बनाते बनाते कहा कि सुनाए दिन में उसे मक्खियां सताती हैं, सुनाए रात को मच्छर ठहर के देखते. तो एक जोरदार खाका पड़ा और फराज साहब ने खुद बड़ा एंजॉय किया. हालांकि कहने के बाद मुझे था कि फराज साहब कहीं माइंड ना करे इस बात को, लेकिन वो खुद बिटी आदमी थे और बड़ा एंजॉय किया. वो मुनीर न्याजी साहब वाला भी आपने सुना होगा ना, कि वो मुनीर न्याजी साहब बड़े रोमांटिक आदमी थे, तो उनके घर में सांप निकल आया. अच्छा, मुनीर न्याजी साहब अब एक्सप्लेन कर रहे हैं कि यार देखो नीला पीला हरा इस तरह झूमता झामता वो सांप जा रहा था, मेरी बीवी ने उसे मार दिया. तो किसी ने पूछा क्यों मार दिया, तो मुनीर साहब खुद ही कहते हैं, वो कहती है कि एक घर में एक ही रह सकता. आपकी भी बहुत से लोगों से मुलाकात हुई होगी, किसी क्लास का कोई किस्सा कोई वाकया? बिल्कुल, अभी जैसे हम बात कर रहे थे तो मुझे अचानक एक अपनी स्टूडेंट लाइफ का एक वाक़या इस तरह से याद आ गया, शायद इस तरह उसमें कोई शायद ना हो, लेकिन जैसे जब हम मैं शुरू से ड्रॉ बहुत अच्छा कर लेती थी पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की तरह. ये ड्रॉ का बहुत अच्छा इस्तेमाल है, ड्राइंग बहुत अच्छी कर लेती थी. तो बड़ा घमंड था कि जी मेरे जैसा तो कोई नहीं है. तो हमारी एक उस्ताद थी और मैं मास्टर्स में आ गई, तो बड़े दिन लगा के सुबह सहरी के वक़्त कोई 4-5 जब सूरज निकल रहा होता है गर्मियों के दिनों में, और उठ के काम करना और एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की कॉम्पोजिशन तैयार की. और हमारी एक बहुत बड़ा नाम आर्ट की दुनिया में ज़ुबैदा जावेद, जिनकी कुछ अर्सा हुआ डेथ हो गई, वो मेरी उस्ताद थी. और मैं उनके पास बड़े फ़ख्र के साथ, और बहुत सारे हमारे बड़े नाम भी वहाँ उनके साथ बैठे हुए थे, डॉक्टर राहत नवीद मसूद भी बैठी हुई थी और हमारे और भी लोग शाहनवाज़ ज़ैदी साहब. तो मैं उनके पास अपना काम लेके गई और बड़े फ़ख्र से दिखाया,
انہوں نے بہت بری طرح سے مجھے ڈانٹ دیا کہ یہ تمہیں کیا گھمنڈ, تم سمجھتی ہو کہ تم یہی کر سکتی ہو اور تم سے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا, یعنی تم بہت اچھا ڈرا کرتی ہو, تم اچھا پینٹ کرتی ہو تو کیا صرف یہی کر سکتی ہو. اور انہوں نے اٹھا کے میری نظروں کے سامنے سے اس کو دور لے جاؤ اور اس کو پھینک دو. میں اس وقت تو بہت, آپ کو پتہ ہے کہ اس عمر میں آپ استادوں کے سامنے کوئی اس طرح سے کرے تو آپ, میں بہت روتی ہوئی اور چھوٹے سے دل کے ساتھ واپس آئی. لیکن وہ دن آپ میری زندگی کا شاید وہ بریک تھرو تھا. اس کے بعد وہ کام کیا جو شاید وہ مجھ سے نکلوانا چاہتی تھیں, جس کے لیے انہوں نے مجھے اس طرح کی ایک بات کہی. پھر اس کے بعد میں نے اپنا ایک کام ڈیولپ کیا. میں سمجھتی تھی کہ شاید بہت اچھی ڈرائنگ کر لینا اور بہت اچھا پینٹ کرنا ہی سب کچھ ہے. اینی وے, ان کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ان کی ڈانٹ کا میری زندگی میں بہت عرصے تک رہا. ٹھیک ہے, آپ بھی کچھ جن لوگوں سے آپ نے سیکھا کچھ بتانے لگی تھی کہ جیسی کسی کا شعبہ ہے وہ اس طرح کے واقعات سنا رہے ہیں. جیسے آپ کا شاعر, آپ شاعر ہیں تو آپ نے سارے شاعروں کا واقعہ سنایا, تو انہوں نے بھی اپنی, تو میرا تو یہ ہنسی کھیل کی باتیں تھیں تو میں سنانے لگی. میری زندگی کا سب سے جو بیسٹ ایک واقعہ ہے کہ میں ابھی اسٹارٹ ہی کیا تھا گانا, تو میڈم نور جہاں جی وہ انہوں نے گھر پہ میری امی کو فون کیا, انہیں کہا کہ سائمہ کو لے کے آ. تو وہ مجھے کبھی بھی وہ چیز نہیں بھولی. انہوں نے کہا کہ سائمہ کو لے کے آؤ گھر پہ, تو میں امی چلے گئے تو آگے دیکھا تو خان صاحب بیٹھے ہوئے, مہندی حسن خان صاحب. اچھا, تو وہ الیکٹرک تان پورا ایک لے کے آئے تھے انڈیا سے, تو اس پہ سر بکھرے ہوئے وہ انہوں نے لگایا ہوا ہے. تو دو ڈھائی تین گھنٹے بیٹھ کے تو مجھے اتنے بڑے لوگوں نے سنا, میرے لیے ایک وہ بہت بڑی اور بہت فخر کی بات. اور کتنے بڑے بڑے نام ہیں بھائی, واہ واہ. اور وہ کبھی بھی مجھے کا ایک یادگار واقعہ آپ کو سارے سنا رہے ہیں, میں بھی سناؤں گا. وہ وقت ہی نہیں بھولتا مجھے. میں آپ کو سناؤں گا ایک واقعہ. آپ نے جو واقعہ سنایا اس میں جن لوگوں کا نام لیا بڑے بڑے لوگ ہیں. میں شعر نہیں لکھتا, میں شاعر ہوں ہی نہیں, تو کیوں نہیں لکھتا. میں نے بچپن میں ایک دفعہ دو غزلیں لکھی. اچھا, لکھی تھی؟ ہاں لکھی تھی. اور ایک شاعر کو, سینئر شاعر کو دکھانے گیا کہ کیسی ہیں ذرا تربیت انہوں, اور میں نے ان سے کہا کہ ایک فنکشن ہو رہا ہے کالج میں, تو میں نے ان میں سے ایک پڑھنی ہے, بتائیں کون سی پڑھوں. تو انہوں نے ایک غزل ہاتھ میں پکڑی اور کہتے ہیں یار دوسری پڑھ دو, پہلی نہیں غور سے سنی. اچھا کیا سنائیں گی, بڑی دیر ہو گئی ہے, موسیقی کی کمی محسوس ہو رہی ہے. ہاں جی, میں آپ کو اب ایک غزل سنا رہی ہوں جو فرسٹ ٹائم جو میں اس کو میں نے کمپوز کیا خود. اچھا, تو دعا کیجیے گا کہ آگے بھی میں کر سکوں. ضرور ضرور. ہاں, اور اس کی کمپوزیشن کی بڑی خوبصورت شخصیت ہیں قمر ریاض, مسقط میں ہوتے ہیں. جی جی, تو ان کی غزل ہے یہ. ہاں ہاں, اور میں نے فرسٹ ٹائم کمپوز کی ہے, تو مجھے بلکہ بتائیے گا کہ کیسی ہے. ٹھیک. اور ارینج جو ہے, ارینجمنٹ اس کی میرے ہسبینڈ بابی صفدر صاحب نے کی. بہت خوبصورت اس کی ارینجمنٹ ہوئی, تو ابھی میں آپ کو وہ لائیو سنانے لگی. ہاں, اور اب آپ کے ہسبینڈ یہ بتائیں نا, ساتھ بیٹھے ہیں محسن صاحب, ذرا ویژول دکھائیں نا. میرے ساتھ ہی ہیں, مطلب ہمارے آرکیسٹرا میں ایک ہی سرخ گلاب چمک رہا ہے. وہ میرے ساتھ ہی رہتے ہیں نا, اس لیے میں نے کہا تعارف کی انہیں. محتاجی نہیں, اکٹھے ہی رہتے ہیں ہم. جی جی, تو آپ, یہ رشتہ ہی ایسا ہے. جی جی, سوچ
स्टैंड बाय, ऐसे बोलते रहते हैं। अच्छा जी नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको रात गए की पुर रौनक ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं। यूजुअली ब्रेक के बाद हम इधर जो मेहमान बैठे होते हैं उनसे बात करते हैं, लेकिन मैं इस दफ़ा बात करूंगा साइमा जहां से, और बात कुछ शिकवे की है, कुछ शिकायत उनसे करनी है। उन्होंने ब्रेक से पहले गज़ल हमें सुनाई जो कमर रियाज साहब ने जिसे लिखा था, जिसके शायर थे, और साइमा ने हमें ये बताया कि उन्होंने खुद ये कंपोज की है और उनके शौहर जो बॉबी सफ़दर हैं उन्होंने इसको अरेंज किया है और ये उनकी पहली काविश है। बहुत ही खूबसूरत तरीके से इन्होंने इसे गाया, तो शिकायत सिर्फ ये है कि आपने पहले क्यों नहीं कंपोज की। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, क्योंकि ये हौसला अफजाई है, आपने मेरी जितनी हौसला अफजाई की है तो अब मेरा दिल चाहेगा कि इसको थोड़ा सा कंटिन्यू रखूँ। तो नहीं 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 नहीं, वो तो नहीं करते, वो खुद बहुत अच्छी कंपोजिशन कर रहे हैं। अच्छा। मेरे लिए कर रहे हैं। अच्छा। तो इंशाल्लाह अब नेक्स्ट पूरा एल्बम हम दोनों ही कंपोज करके आपको सुनाएंगे इंशाल्लाह। और आपका एल्बम जो है ना लाखों लोग सुनेंगे, ठीक है। लेकिन आजकल के जो सिंगर है ना उनके साथ ये होता है, वो खुद ही गाना लिखते हैं, खुद ही गाना गाते हैं, खुद ही अरेंज करते हैं, खुद ही कैसेट बनाते हैं और फिर खुद ही सुनते हैं। अच्छा, सऊद उस्मानी हमारे साथ बैठे हैं और सऊद का हमारे साथ होना बड़ी नेमत की बात है। ऐसे शायर इस दौर में खाल खाल ही मिलते हैं। समझ नहीं आती, सऊद से शेर सुने, इनसे बात करें, इनके तजुर्बात से इस्तफादा हासिल करें, आप ही कोई मशवरा दें, क्या करें भाई। मेरा ख्याल इसको किसी को छोड़ दें। एक वाकया मुझे याद आया, इसलिए कि आपने ये दो मशाहिर के एक दो वाकयात जिक्र हुए। एक एक मिनट रुक जाए, ये मैंने वाकया जरूर सुनना है। अमजद इस्लाम, अमजद साहब टेलीफोन पे हैं, उनसे बात करना जरूरी है। हेलो हेलो, अच्छा मेरे ख्याल में वाकया सुन लेते, वाकई मेरे ख्याल असल में ना ये दो कॉले आई हैं और दोनों का वाकया हो गया है इनका प्रॉब्लम। असल में एक वाकया ऐसा है जब मैं जब भी याद करता हूँ मुझे हंसी आ जाती है। जैसे आप निज़ामत करते हैं बहुत सारी तकरीब की, तो मुशायरों की निज़ामत मुझे भी करनी पड़ती है, बहुत दफ़ा की है मैंने। तो यहाँ लाहौर में एक मुशायरा हो रहा था और बेशुमार शायर थे और आम शायर जो आए हुए थे, तो उनकी बारी नहीं आ रही थी, इसलिए कि लोकल शायर इतने ज़्यादा थे मकामी कि वो, और आपको पता है बाद शायरों का मसला होता है कि वो माइक पर आ गए हैं तो बस उसके बाद उनको वापस भेजना बड़ा मुश्किल। सही, तो ऐसी सूरत हाल मुझे भी दरपेश थी। तो मैं हर एक से बाकायदा दरख्वास्त कर रहा था कि जनाब ज़रा मुख्तसर मेहरबानी कीजिए, मेहमानों का ख्याल कीजिए, ये जो कुछ हमारे लिए मुमकिन था सब कह रहे हैं तमीज़ के दायरे में। उसके बाद एक साहब, उन्होंने उनको मैंने बुलाना था, वो एक शायर जो थे और उनके बारे में सबको पता था कि वो पौना एक घंटा जो है वो कम से कम माइक पर रहते हैं। ठीक, मैं उनकी बड़ी फिक्र थी। खैर वो जब आए तो मैंने उनसे कहा कि जी मैं आपको शेर सुनाने से पहले मैं अपना एक शेर आपको सुनाना चाहता हूँ। कहने की जी फरमाइए। मैंने कहा मेरा शेर है जो मैंने अभी लिखा है कि मुंतखब पढ़िए मुख्तसर पढ़िए, मुंतखब पढ़िए मुख्तसर पढ़िए, बाकी जो कुछ हो अपने घर पढ़िए। तो उसका फायदा ये हुआ कि फिर उन्होंने 5 मिनट 10 मिनट से ज्यादा उस माइक पर, क्या अच्छी बात। मुझे याद आता है मैं एक वाकया सुनाऊं। जी जी, कॉल मिल गई, मिल गई। सुनो ये तो बड़ा वाकया है। हेलो जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम। क्या हाल चाल है? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं? मैं बिल्कुल देख रहा हूँ और अपने दोस्तों को देखकर और खुशी होती। ठीक, इस प्रोग्राम के बारे में सऊद के हवाले से कुछ कहना चाहें अगर आप तो? बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, अमजद इस्लाम अमजद साहब की कॉल है, शायद अगर मैं लोगों को ना पता चल रहा हो तो मैं बता देता हूँ। जी मैं यही अर्ज कर रहा था कि हमारे जो फॉरेन बाद की जनरेशन है उसमें जो पहले हाथ की जिसको कहते हैं उंगलियों पर गिने जाने वाले नुमाइंदा शायर है उस नस्ल के, तो उनमें से एक आपके पास सऊद उस्मानी की शक्ल में बैठे हैं। और सबसे जो अच्छी बात इनकी है, इनका जिसको कहते हैं ना अदब, इनका इन्होंने उसको अपना ओढ़ना बिछोना बनाया। ये सिर्फ हॉबी नहीं है, तो ही लिव्स पोएट्री, अपने अदब के साथ रहते हैं। और इस तरह के लोग जो हैं वो अब हमें जो कहना चाहिए कि खाल खाल ही कहीं नजर आते हैं। और सबसे बड़ी खुशी की बात ये है कि जो मेरे करीब तीन अहबाब हैं अदबी दुनिया में, अपनी बात की नस्ल में, सऊद में भी हैं। हमने बहुत से सफर भी इकट्ठे किए, हरम का सफर भी किया, दुनिया में और जगहों पे भी गए। तो इन्होंने जो अपना एक लहजा, अपना एक मकाम बनवाया है, बहुत मेहनत के साथ बनाया है, उसके लिए मैं समझता हूँ कि आपने इनकी गुफ्तगू के दौरान अब भी सुना और जो लोग सुन रहे हैं आपका प्रोग्राम उनको भी, कि किस तरह से इन्होंने एक डेडिकेट की है अपनी पूरी जिंदगी जो है अदब के लिए। और ये मुझे इस प्रोग्राम में इस हवाले से शामिल होकर बहुत खुशी हो रही। बहुत बहुत शुक्रिया अमजद इस्लाम जी साहब, आपका आपके से बात हुई, आपका फोन आया या हमारे लोगों ने मिलाया, लेकिन इससे हमारा प्रोग्राम और खूबसूरत हो गया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सुमैरा, मुझे ये बताइए, एक पेंटर, एक आर्टिस्ट और एक खातून होना कैसा तजुर्बा है? मुझे तो एज सच अगर मैं ये कहूँ, मेरी अपनी जो भी एनर्जी थी या जिस तरह से मैंने सारी चीज़ों को मैनेज किया, लेकिन एज अ फीमेल अगर मैं इसको लूँ तो शायद मुझे फीमेल होने की वजह से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिली ज़िंदगी में। और अगर हम अपने मुल्क की बात करें या पाकिस्तान की बात करें और उसको कंपैरिजन में पूरी दुनिया के साथ अगर देखें, तो ना सिर्फ मेरा एक्सपीरियंस बल्कि अगर मैं आपको इस तरफ ध्यान दिलाऊं और बाकी लोगों को भी, ख़ास तौर पर अगर हम आर्ट वर्ल्ड की बात करते हैं जैसे सऊद साहब हैं, हमारे मुल्क में ऐसा कोई भी कभी नहीं रहा कि जो शायर हैं या शायरा हैं उनमें कोई इस तरह की कोई बात की जाए कि उनको प्रमोट नहीं किया जा रहा फीमेल्स को। इस वक्त जो बड़े बड़े मुल्क हैं जैसे अमेरिका है या यूरोप की हम बात करते हैं, तो आर्ट वर्ल्ड की अगर वहाँ बात करें तो वहाँ पर औरत को शायद जितनी फीमेल आर्टिस्ट हैं उनको बकायदा कंपेन चलानी पड़ी है मुख्तलिफ मुल्कों में। USA में गोरिल्ला गर्ल्स के नाम से हैं जो कि इस बात के अगेंस्ट बात करती हैं कि हमें मेल आर्टिस्ट के मुकाबले में वो जगह नहीं दी जाती जो कि फीमेल को मिलनी चाहिए एज अ ह्यूमन बींग, जैसे जो दोनों इक्वल हैं, दोनों एक तरह से काम कर रहे हैं। जबकि अगर हम पाकिस्तान की बात करें स्टार्टिंग फ्रॉम द 1947 अगर हम देखना शुरू करें, तो आज तक ऐसा नहीं हुआ, ज़ुबैदा आगा से हम शुरू करें या जितने शुरू और फिर हम उनको साथ कंपैरिजन में दूसरे आर्टिस्ट लेकर आएं, जैसे शुरू में अनमोल का हैं, हमें कभी भी किसी भी ऐसी किसी भी चीज़ का सामना नहीं करना पड़ा। बल्कि हमारी जितनी आर्ट गैलरीज हैं या जो भी उसकी ओनर ज़्यादातर फीमेल हैं, जो आर्ट को आर्ट गैलरीज को रन कर रहे हैं जो लोग उनमें ज़्यादा फीमेल्स हैं। आर्ट की दुनिया में औरतों का नाम बिल्कुल उतना ही है जितना मर्दों का है। जिस स्टेट की एक वज़ीर आज़म एक औरत हो सकती है, खातून हो सकती हैं, वहाँ पर आई थिंक हमें आपके सवाल तो शायद कुछ और था, लेकिन मुझे इस बात का ख्याल बीच में आ गया कि हम मुझे इस चीज़ की बहुत एज मिली। बिल्कुल, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, इसलिए कि ज़्यादातर परसेप्शन ये है कि हमारे यहाँ ख़ासतौर पर पाकिस्तान में औरत को, जो ख़ास तौर पर आर्टिस्ट है उसको सप्रेस्ड वो ज़्यादा है, लेकिन आप ये कह रही हैं कि ऐसा नहीं है। नहीं, पाकिस्तान में तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। एक मिनट, मैं आप दोनों की गुफ्तगू को रोक सकता हूँ? बिल्कुल, एक फ़ोन कॉल ले। जी जी जी, हेलो जी, अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम जी। वालेकुम सलाम अमार, कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, आपका नाम? जी मेरा नाम है उज़ैर राणा और मैं मुल्तान से बात कर रहा हूँ। जी उज़ैर साहब, क्या कहना चाहेंगे? मैं सबसे पहले तो PTV को मुबारकबाद देना चाहूँगा, रात के टीम को मुबारकबाद देना चाहूँगा।
कि आजकल के जो रंजीदा और संगीन माहौल में ये इस तरह की संजीदा और मतीन महफिल जो है वो बीटीवी ने सजाई है, तो गालिबन नाज़रीन के लिए ताज़ा हवा का झोंका है और सिर्फ बीटीवी होम का ही खासा है। थैंक यू। और जहाँ तक बात है साज और आवाज का इम्तिजाज जो आज साइमा जहां और उनके शोहरे नामदार ने सजाया है, तो ये भी एक कैसी घरेलू सी बात है और वो पीटीवी होम पर आपको नजर आ रही है। सही। एक घर का जो हुस्न है, जो सुर है, लय है, ताल है, वो हम सुन रहे हैं। अब आ जाते हैं आपके जो नाबराए रोजगार शख्सियात हैं, यूसुफ उस्मानी साहब जिंदा ताल्लुक तहरीर से और डॉक्टर साहिबा जिंदा ताल्लुक तस्वीर से, तो ये माशाल्लाह वो लोग हैं जो आज आपने इनको जो शमा महफिल बनाया है कि ये मुशायरों के लिए नहीं और ना मुशायरों के लिए काम करते हैं बल्कि ये माशरे के लिए काम करते हैं। बहुत अच्छी, सही, बहुत अच्छी बात की आप। और ये कलम चलाते हैं या मोरे कलम चलाते हैं तो ये अपना आप दिखाते हैं, अपना अंदर बताते हैं। सही। और आखिर में मैं चाहूंगा कि जो सऊद उस्मानी साहब हैं, पता नहीं मुझे क्यों ये असर जहाँ से मिलते जुलते नजर आ रहे हैं, तो शायरी तो ये करते ही है, कोई मरसिया या नोहा इनसे मैं सुनना चाहूंगा। अगर इन्होंने कोई शेर इस तरह का कहा है तो मुझे लगता है कि इनकी वजह कर सकते इन्होंने मरसिया कहा होगा। ठीक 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 है उज़ैर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपने फोन किया। और देखिए हम टेलीफोन कॉल्स लेने से बहुत घबराते थे, मैंने और हमारे प्रोड्यूसर ने ये डिसाइड किया था बहुत देर के बाद कॉल्स लेंगे, इसलिए कि हम कॉल्स पे सिर्फ ये नहीं सुनना चाह रहे कि आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, आप बड़ा अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं, सेट बहुत अच्छा है, जो कंटेंट वाली कॉल है, जो लोग बात को समझते हैं उसमें थोड़ा सा अरसा लगता है, ज़्यादा अरसा भी नहीं, तो फिर उज़ैर साहब जैसे लोग कॉल करते हैं। मेरी आपसे दरख्वास्त है आप हमारा प्रोग्राम देखते रहा करें और अक्सर कॉल किया करें, आपसे बात करके बहुत खुशी हुई। और साइमा आपको पता है बहुत देर से हमने सऊद उस्मानी से कुछ सुना ही नहीं है, है ना, ये तो गलत बात है, क्या सुनाएंगे फिर आप? मैं जनाब एक गज़ल जी सुनाता हूँ, इरशाद, छोटी बहर की गज़ल है कि ये दुख पहले कभी झेला नहीं था, ये दुख पहले कभी झेला नहीं था, अकेला था मगर तन्हा नहीं, वाह वाह, ये दुख पहले कभी झेला नहीं था, अकेला था मगर तन्हा नहीं था। और शेर सुने मार के, हवा से मेरी गहरी दोस्ती थी, बहुत अच्छा, हवा से मेरी गहरी दोस्ती थी, मैं जब तक शाख से टूटा नहीं, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, हवा से मेरी गहरी दोस्ती थी, मैं जब तक शाख से टूटा नहीं था, किसी की आंख से देखा है खुद को, किसी की आंख से देखा है खुद को, बुरा था मैं मगर इतना नहीं, यार बहुत अच्छा शेर, बहुत, ये शेर दोबारा सुना, किसी की आंख से देखा है खुद को, बुरा था मैं मगर इतना नहीं था। और शेर सुने कि मोहब्बत एक शीशे का शजर थी, मोहब्बत एक शीशे का शजर थी, घना था पेड़ पर साया नहीं था, वाह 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 वाह, मोहब्बत एक शीशे का शजर थी, घना था पेड़ पर साया नहीं था। और इजाजत हो तो अब एक बात पूछूं, इजाजत हो तो अब एक बात पूछूं कि मुझसे प्यार था भी या नहीं था, वाह वाह वाह, इजाजत हो तो अब एक बात पूछूं कि मुझसे प्यार था भी या नहीं था, वाह वाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। एक फोन कॉल है हमारे पास, देखें किससे बात होती है। हेलो, हेलो जी, सलाम अलैकुम। सलाम अलैकुम, आपका नाम? कैसे मिजाज है अम्मार साहब? बिल्कुल ठीक ठाक, आपका नाम? आसिफ अंसारी। आसिफ अंसारी साहब, जनाब जनाब जनाब, क्या हाल चाल है आपका? ठीक ठाक, बस टेलीविजन में 36 ईयर गुजार के रिटायर होके तो आप लोगों के प्रोग्राम देखता हूँ, और उसके बाद जो अच्छा प्रोग्राम लगता है उसकी मैं ध्यान देता हूँ, और मुझे आपका प्रोग्राम जो है वो बहुत अच्छा लगता है हर एक बार से, क्योंकि मैंने पीटीवी के और भी अदबी प्रोग्राम देखे हैं। आसिफ साहब जरा अगर एक मिनट, जरा आप किसी ऐसी जगह आ जाए जहाँ सिग्नल ज्यादा क्लियर हो, आपकी आवाज ब्रेक हो रही है। अच्छा ठीक है, मैं जरा बाहर निकल के आ जाता हूँ। हेलो जी, जी जी, अब आपकी आवाज, आपको आवाज कुछ जी जी बिल्कुल
तो ये है कि मैंने पीटीवी के बेशतर अदबी प्रोग्राम देखे हैं, मसलन जिसमें अदबी मंजर है या वो एक यूसुफ कामरान साहब करते थे और दास्तान गो वगैरह। तो मतलब ये कि पीटीवी ने अपना मेयार जो है अदबी प्रोग्रामों के हिसाब से बरकरार रखा है। और ये जो आपका प्रोग्राम है ये तो 2 घंटे का मेरे ख्याल से इससे पहले कोई अदबी प्रोग्राम हुआ नहीं। सही। और इतनी फ्लुएंटली ये चलता है और इसके अंदर इतनी वैरायटी है और मुख्तलिफ मौजूदात पे जो गुफ्तगु होती है वो काबिल तहसीन है। बहुत शुक्रिया। अच्छा मैं एक और बात भी बता दूं आपको कि पिछले साल मैं दिल्ली में जश्न रिख्ता में शरीक था। अच्छा। तो वहाँ पे जो लोग मुझे मिले तो पहले जब शुरू हुआ था आपका इस्लामाबाद से ये प्रोग्राम जी जी तो ये वहाँ देखा जाता था। सही। उन दिनों सही। तो उन्होंने कहा कि भाई आपका एक प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है और वो रात गए उसका नाम है। तो एक मैसेज भी मेरे पास आया तो मैंने कहा भाई ऐसा है कि मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको फेसबुक पे अगर डाल दें या यूट्यूब पे डाल दें तो मतलब ये कि इंडिया में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस प्रोग्राम को बे इंतहा रहमत से शौक से देखेंगे। हेलो, बहुत शुक्रिया आसिफ साहब, आपके जो कमेंट्स हैं ना वो हमारा हौसला बढ़ा रहे हैं। और अगर मैं दुरुस्त पहचाना हूँ तो आप आसिफ अंसारी साहब वही हैं जो पाकिस्तान टेलीविजन कराची के प्रोड्यूसर थे, प्रोग्राम मैनेजर भी रहे और आपका बड़ा कंट्रीब्यूशन इस ऑर्गेनाइजेशन में भी है। थैंक यू सो मच। आपका फोन आया हमारे लिए इज्जत की एजाज की बात थी। आसिफ साहब अगर आप मेरे साथ लाइन पर हैं। हेलो जी जी। तो मैं चाहता हूँ कि देखिए मैं तो मुसलसल अपने मेहमानों से दरख्वास्त कर रहा हूँ, इस दफा आप फरमाइश करें कुछ साइमा जहां से। हेलो जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। मैं चाहता हूँ कि मैं तो हर दफा दरख्वास्त करता हूँ साइमा जहां से कि कुछ सुनाए और वो बहुत अच्छा सुनाती है, इस दफा ये जुमला आप कहे ना। तो साइमा बीवी से मेरी दरख्वास्त, जाहिर है कि वो यहाँ आई हैं तो बहुत डायरेक्ट से आई हैं और वो बहुत अच्छा गाने वाली हैं, तो हमें कुछ ऐसी चीज सुनाएं जो काफी दिनों तक याद रहे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ साहब, आपका फोन आया हमारे लिए बड़े एजाज की बात थी। अच्छा साइमा, ये जो है ना अभी हो गए टाइम ऐसा हो गया, हमारी कोशिश ये होती है कि अब जरा रात का रंग बदल जाए, कुछ जरा माहौल तब्दील करें, क्या सुनाएंगी? उन्होंने कहा कि याद रखें। हाँ। तो अब जो अगला हमारा सेशन है गानों का। हाँ। वो याद रहने वाला होगा, थोड़ा माहौल को हम उठा रहे हैं। हाँ। तो ये बड़ी, ये भी गजल है। हाँ। लेकिन बड़ी मजे की गजल है, आपको मजा आएगा। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। I'm not afraid of the dark.
बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छा आपने कहा, बहुत लुत्फ आ रहा है। आपकी आवाज़ की वजह से इस रात का रंग ज़्यादा गहरा, ज़्यादा खूबसूरत हो गया, बहुत अच्छा। सुमेरा जावेद, क्या हाल है? बिल्कुल ठीक। कैसा लग रहा है आपको? Are you enjoying the program? सायमा का तो बहुत ही मजा आ रहा है जी, बहुत एंजॉय कर रही हूँ। अच्छा, एक जुमला हमारे यहाँ, मुझे लगता है कि हम शौकिया भी कहते हैं बाज़ुकात, कि हम बड़े ही टैलेंटेड लोग हैं। आप सार्क गई थी भूटान, और वहाँ पर हमारे आर्टिस्टों ने भी अपना काम पेश किया, तो कैसा तजुर्बा था? और आपके ख्याल में एज प्रोफेशनल, हमारे आर्टिस्ट दुनिया में जो काम हो रहा है, तो हमारे आर्टिस्ट कहाँ स्टैंड करते हैं? बहुत दिलचस्प सवाल है, और शायद इसका इस वक्त ऐसी ही बात करना कहीं ना किसी फोरम पे बहुत ज़रूरी है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि आर्ट की फील्ड में नए आ रहे हैं, या स्टूडेंट्स हैं, या जो अपकमिंग आर्टिस्ट हैं। बहुत मज़ा आया जब हम वहाँ काम कर रहे थे, और उसमें एक रेजिडेंसी थी जिसमें हमने बहुत सारे सार्क कंट्रीज़ के जितने थे उनके आर्टिस्ट इकट्ठे काम कर रहे थे। तो हम ग्रेजुअली देख रहे थे हर रोज़ के कौन से मुल्क का आर्टिस्ट जो है वो किस तरह से काम कर रहा है। लेकिन जब फाइनली जब हमने डिस्प्ले किया, तो एक जैसे होता है ना, किसी चीज़ का कोई कंपेरिज़न ही नहीं होता। तो हमारे जितने, हम चार या पाँच लोग जिनमें मैं भी शामिल थी, उनका काम एक तरफ और सबका काम एक तरफ। आप एक लेमैन, एक आर्टिस्ट, एक आर्ट क्रिटिक, शायद कोई भी उसको देखे बहुत आसानी से बता सकता था कि हमारे और उनके लेवल में कितना फ़र्क है। और उसकी फिर वजह भी हमें आस्ता आस्ता पता चलनी शुरू हुई। जैसे जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश के आर्टिस्ट भी इस बात को मानते हैं कि हमारा जो पाकिस्तान का जो आर्ट का लर्निंग का जो प्रोसेस है वो बहुत क्लासिकल है। जिस तरह म्यूज़िक में हम लोग राग से शुरू होते हैं, सही, इसी तरह हम लोग ड्राइंग को बेस बनाते हैं। जबकि वो खुद इस बात को कह रहे थे कि हमारे यहाँ पर इतना कंटेम्प्रेरी मॉडर्न आर्ट कॉमन हो गया कि हमारे अंदर से वो क्लासिकल चीज़ ही ख़त्म हो गई है। सही। तो जो आपके आर्टिस्ट हैं वो बिल्कुल एक क्लासिकल से शुरू होते हैं, और फिर वो मॉडर्न और कंटेम्प्रेरी को जब वो अडॉप्ट करते हैं, तो जो एक नया स्टाइल बनता है उसका कंपैरिजन ही नहीं है। सही। तो ये बड़ी बहुत अच्छी मुझे बात लगी, जिसका शायद मुझे खुद से कभी ख्याल ना आता जब तक हमें ऐसे कोई कमेंट मिला ना। आपकी दो बातों से ना बड़ा फ़ख्र महसूस हुआ। एक बात तो ये है कि आपने जिस तरह एक्सप्लेन किया कि ख़वातीन हमारी जो आपके शोबे से वाबस्ता हैं, उनको कितनी सपोर्ट मिलती है। दूसरी बात ये है कि सारी दुनिया में हमारे आर्टिस्टों का काम नाम जाना जाता है, पहचाना जाता है। सऊद भाई से बात करनी है, लेकिन एक फ़ोन कॉल के बाद। हेलो, अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम, कौन साहब बोल रहे हैं? नसीम शेख अर्ज कर रहा हूँ, कराची पाकिस्तान से। जनाब क्या कहना चाहेंगे? अभी जून करते हुए नज़र जब सऊद उस्मानी भाई के ऊपर गई और आपके इस खूबसूरत सेट पर नज़र गई, तो दिल बेसाख्ता चाहा कि कॉल मिलाई जाए, और मेरी खुशकिस्मती की कॉल मिल गई। माशाल्लाह से बहुत अच्छा प्रोग्राम आपका, बहुत अच्छा सेट, बहुत मुबारकबाद आपको और आपकी पूरी टीम को। इसके अलावा मैं सऊद उस्मानी भाई के लिए कुछ कहना चाहूँगा, क्योंकि सऊद उस्मानी भाई की शख्सियत मेरे नज़दीक अदब की इस वसी सहरा को पानी पिलाते हुए इंसान की। वाह। सऊद उस्मानी भाई की शायरी और इनकी शख्सियत, ये दो अलग अलग रुख हैं, दो अलग अलग पहलू हैं। जिस तरह से समुंदर, अल्लाह ताला ने मीठे पानी का और खारे पानी का समुंदर एक मुकाम पे जहाँ दिखाया है, वहाँ मुझे उसका सऊद उस्मानी भाई के दांत के अंदर दिखाई देता है। क्योंकि सऊद भाई की जो शख्सियत है, वो अगर आप उसको खारे पानी से तशबीह देंगे तो वो जिंदगी बख्श रही है न जाने कितनों को, मुझ जैसे पता नहीं कितने कृष्णा अदब तालिब इल्मों को। और सऊद भाई की जो शायरी है वो एक वलवला दे रही है, एक जोश दे रही है, एक जिंदगी जीने के तरीके दे रही है हर हारे हुए इंसान को या हारने वाले इंसान को। तो सऊद भाई हमारे नज़दीक अहले हाजिर के वो शायर हैं, वो शख्सियत है, कि ये हमारी खुशनसीबी है कि हम इन पर गुफ्तगू करते हैं या हम इन्हें पढ़ते हैं। बहुत तो मेरी दुआएं हैं हमेशा सऊद भाई के लिए, और मेरा बहुत बहुत सऊद भाई की खिदमत में सलाम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की, और हम आपसे तवक्को करते हैं कि इस प्रोग्राम में आप अक्सर कॉल करते रहेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और जिस शख्स की इतनी तारीफ हो रही हो उससे कलाम तो सुनना बनता।
है ना? बनता है, बनता जी, है। क्या सुनाएंगे? हमारी एक नज़्म मैंने अभी कुछ दिन पहले ही लिखी है, गोया यूँ समझिए कि ये साल जो ख़त्म हुआ और नया साल शुरू हुआ तकरीबन उसी वक्फे में, वो मुझे याद आती तो मैं सुनाता हूँ कि और कुछ देर में ये सुर्ख गुलाब, और कुछ देर में ये सुर्ख गुलाब अपनी खुशबू में नीम खाबीदा चांद के रस में डूब जाएगा। चांद के रस में डूब जाएगा। और कुछ देर में ये सुर्ख गुलाब अपनी खुशबू में नीम खाबीदा चांद के रस में डूब जाएगा। और कुछ देर में हवाए शुमाल नर्म सरगोशियों की खलवत में फूल से वसल करने आएगी। और कुछ देर में हवाए शुमाल नर्म सरगोशियों की खलवत में फूल से वसल करने आएगी। और कुछ देर में हवाए शुमाल नर्म सरगोशियों की खलवत में फूल से वसल करने आएगी। और कुछ देर में मोहब्बत का और एक साल बीत जाएगा। वाह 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 वाह, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात। भैया आपसे हम फरमाइशें करें, अभी एक मैं पंजाबी का एक सुनाऊं आपको? मैंने यही फरमाइश करनी। हाँ, मैंने पकड़ी ना, रुक जाए ना, मुझे फरमाइश तो करने देना। तो साहिबा जहां साहब, आप साहिबा आपसे दरखास्त है कोई पंजाबी की चीज सुनो। जी जरूर। हाँ। अच्छा जी, वो मैं गाना जो सुना रही हूँ पंजाबी, वो भी मेरा अपना गाया हुआ फिल्म जिल्ले शाह, तो सुनाती हूँ मैं आपको, थोड़ा माहौल चेंज करती हूँ। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत अच्छा आपने गाया। प्रोग्राम का अब वक्त कम है, हम जल्दी जल्दी आपसे भी कुछ ज़्यादा सुनेंगे, अपने दोस्तों से भी यहाँ पे बात करेंगे। सऊद साहब, आपका एक काम पब्लिशिंग भी है, कागज़ के कारोबार से आपका ख़ानदान मुंसलिक रहा है, क्या हैसियत है इस दौर में, इस माशरे में लिखे हुए लफ्ज़ का, लिखे हुए कागज़ की? सच बात ये कि अगर मैं किताब की बात करूँ तो किताब का जो मुस्तकबिल है वो ज़्यादा मुझे रोशन नज़र नहीं आता। पाकिस्तान की किताब बात कर रही नहीं, मैं जनरली एक पूरी दुनिया के एक ट्रेंड की बात कर रहा हूँ। और इत्तफाक से मैं कॉलम भी आजकल लिख रहा हूँ, तो मैंने किताब ची के नाम से एक कॉलम भी मैंने अच्छा। अभी पिछले दिनों लिखा था। अच्छा। और ये मकसद ये नहीं है, मैं समझता हूँ कि दुनिया भर में वो पेपर मिल्स जो हमें नज़र आ रहा है, जो किताब के लिए कागज़ बनाते हैं, वो पेपर मिल्स आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रही हैं या उनकी प्रोडक्शन कम हो रही है, क्योंकि किताब आम तौर पर डिजिटल किताब की तरफ जा रही है। सही। या बरकी किताबों का एक ट्रेंड आ रहा है। ये ज़रूरी नहीं है कि ये मुस्तकिल रहे, ये रिवर्स भी हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल ये बरकी किताबें आहिस्ता आहिस्ता कागज़ी किताबों को खा रही हैं। और मुझे ये डर है कि ये कोई अच्छा नहीं हो रहा, और कागज़ की किताब की जो एक खूबसूरती है, उसके साथ जो एक रोमांस वाबस्ता है, वो बरकी किताब के साथ नहीं है। पिछले दिनों अमार मैंने एक शेर लिखा कि कागज़ की ये महक ये नशा रूठने को है। कागज़ की ये महक ये नशा रूठने को है, ये आखिरी सदी है किताबों से इश्क की। तो मुझे डर होता है कि हम वो नस्ल हैं कि जिन्होंने किताबों से इश्क किया और वो शायद इश्क ख़त्म ना हो जाएगा। इसमें दो बातें हैं, दो तरह के पॉइंट ऑफ व्यू हैं। ये जो आपने बात की कि किताब प्रिंट वाली ख़त्म हो रही है, अभी आप अमेरिका जाएं, इंग्लैंड जाएं, जो नई किताब आई होती है दीवानों की तरह लोग उसे पढ़ रहे होते हैं। हम उनसे ज़्यादा मॉडर्न तो नहीं हो गए, टेक्नोलॉजिकल एडवांस तो नहीं हो गए? वहाँ पे पढ़ी जा रही है तो हमारे यहाँ कंप्यूटर आने से क्या फ़र्क पड़ नहीं गया? फ़र्क वहाँ भी पड़ा है, मैं मेरा अपना भी मुशाहदा है, मेरा भी सफ़र होता रहता है। ठीक। वहाँ पहले लोग ट्राम में, ट्रेन में और बसों में वो किताब लेकर जा रहे होते थे और वो पढ़ रहे होते थे। अब ज़्यादातर मोबाइल होता है या किंडल, या किंडल होती है, टैबलेट होती है, और ज़्यादातर मोबाइल होता है। कागज़ी किताब बहुत कम रह गई। अच्छा, ये नहीं मैं कह रहा हूं कि बहुत किताब के हवाले से एक दो काउंटर आर्गुमेंट भी है। जी जी। वो काउंटर आर्गुमेंट ये है कि माहौलियात के लिए बड़ा अच्छा हो गया कि किताब डिजिटल हो गई है, मतलब आपके दरख्त नहीं कट रहे जिनसे कागज़ बनता है, और वो सारा सिलसिला जो माहौलियात के हवाले से अहम होता है, वेस्ट नहीं होता उस तरह डिजिटल का। ये भी एक एंगल तो है ना। सही है, ये बिल्कुल नहीं। देखिए, मैं जो आप फरमा रहे थे ना, उसमें आप देखिए कि यूरोप के बड़े बड़े बुक स्टोर्स या बंद हो रहे हैं, या वो अपनी स्पेस गिफ्ट शॉप्स को तो दे रहे हैं और बुक्स की साइट कम कर रहे हैं। तो अगर वहाँ इतनी ही पॉपुलर है किताब, तो ऐसा क्यों हो रहा है? मैं ये समझता हूँ कि एक इंटरनेशनल ट्रेंड है, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कागजी किताब ख़त्म हो जाएगी। ये बिल्कुल मुमकिन है कि ये रोमांस जो है लोगों को वापस उसी तरफ लेके आए, क्योंकि कागजी किताब की एक खूबसूरती जो है वो बरकी किताब में बहरहाल नहीं, बिल्कुल सही, डिजिटल बुक में नहीं। लेकिन बहरहाल पब्लिशिंग इट्सेल्फ जो है वो उसने मेरा ख्याल है इंटरनेट की दुनिया आने के बाद थोड़ा सा सफ़र किया है, उसने सफ़र किया वो। लेकिन यहाँ भी लोग बड़ी किताबें ख़रीदते हैं। मुझे याद है एक साहब को मैंने देखा कि वो एक बुक शॉप पर गए और वो अपनी बड़ी सी गाड़ी में से उतरे और उन्होंने कहा जी वो मैंने देखता हूँ मैं लोगों को कि वो फिक्शन वाले एरिया में जाते हैं, कुकरी में जाते हैं, पोइट्री में जाते हैं, तो उन्होंने जो बुक सेलर था उसे कहा गुलाबी रंग की 10 किताबें चाहिए क्योंकि उन्होंने हरे रंग के पर्दे लगाए थे ना, तो उस वजह से गुलाबी रंग की। आपसे बात आपसे बात करनी है, लेकिन एक फ़ोन कॉल भी है, फ़ोन कॉल के बाद आपसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, आपका नाम? सर कैसे हैं आप, खैरियत से सर? जी जी बिल्कुल ठीक ठाक। आपका नाम? सर मैं क्वेटा से बात कर रहा हूँ, मेराज नाम है मेरा सर। क्या नाम है? मेराज मोहम्मद सर। मेराज मोहम्मद, क्या कहना चाहेंगे? जी सर, मैं हमारी मैडम बैठी हुई है मैम सुमेरा सर। जी जी सर, उनसे बात करना चाहता हूँ। आप ऑन एयर हैं, आप उनसे बात कर सकते हैं।
जी हाँ, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं? मैम कैसी हैं आप? खैरियत से मैम? बिल्कुल, थैंक यू। मैम पहचाना आपने, मैं आपके स्टूडेंट बात कर रहा हूँ। बिल्कुल, मैंने पहचान लिया आपको। जी हाँ मैम, बहुत शुक्रिया मैम, आपको देख कर बहुत खुशी हुई मैम। और मुझे आपको सुन के। जी हाँ मैम, बस आपके मतलब मैं उनको बता रहा था जो हमसे पहले बात कर रहे थे, उनको बता रहा था कि आज मैं जो भी हूँ आप लोगों की वजह से हूँ मैम, आप लोगों की वजह से हूँ मैम। नहीं, आपको बहुत बहुत माशाल्लाह टैलेंटेड है। नहीं मैम, आप लोगों की वजह से हूँ मैं, जो जिस पोजीशन पे हूँ, जिसमें भी हूँ, आप लोगों की दुआएं थी, आप लोगों की एफर्ट थी, आप लोगों की, मैं आपको देखकर बहुत खुशी। अच्छा महराज, कुछ बात हमारे साथ भी करें ना, मुझे बताएं, मैडम सख्त थी, स्ट्रिक्ट थी, डांट पड़ती थी या क्लास में लतीफे चलते नहीं, थे? नहीं सर, मैम बिल्कुल ऐसे थी जैसे हम उनके बच्चे हैं, मैम ने इस तरह हम लोग को ट्रीट किया है सर। अच्छा। बिल्कुल मैम, कभी भी नहीं डांटा सर। अच्छा, कभी भी नहीं डांटा सर। अच्छा, और ये मतलब नंबर आपको जो मार्क्स होते हैं ज्यादा देती थी या कंजूसी का मुजाहरा करती? सर हमारी फील्ड ऐसी है, हम नंबर को काउंट नहीं करते हैं सर, हमारी फील्ड ऐसी है, हम नंबर को हमारे लिए कोई वैल्यू ही नहीं रखते हैं सर। ठीक, हम एक वो क्या कहते हैं आर्टिस्ट लोग हैं, तस्वीर बनाते हैं, पसंद आई ठीक है, नहीं आई और बात है सर। अच्छा, नंबरों का हमारे सामने कोई भी नहीं है सर। आप क्या करते हैं, आपने क्या सीखा है? मैं लेक्चरर हूँ आईटी यूनिवर्सिटी में सर, फाइन आर्ट्स में लेक्चरर हूँ सर। अच्छा अच्छा, महराज आपसे बात करके बहुत खुशी हुई, और डॉक्टर सुमैरा जावेद को हमने प्रोग्राम में बुलाया और उस हवाले से आज आपकी और मैडम की बात करा दी हमने, और आपके यहाँ मौजूद होने इसका पे और फख्र हासिल हो रहा है हमें। अच्छा मुझे ये बताइए कि एक सोशल सा सवाल है, फर्ज करें कि दुनिया में पेंटर्स ना होते तो क्या ये दुनिया ऐसी ही होती? क्या फर्क पड़ता? बिजनेस भी चलता रहता, खुराक के मामले भी हल हो रहे होते, स्टॉक मार्केट भी चल रही होती, ब्रेकिंग न्यूज भी आ रही होती चैनलों पे। अगर पेंटर्स आर्टिस्ट ना होते तो दुनिया कैसी होती? मुझे ऐसे लगता है कि ये सारी चीजें शायद बाद में आई होंगी जिनका आपने जिक्र किया। सही, आर्ट उससे भी पहले है। जब इंसान ने सबसे पहले जो भी अपनी बेसिक नीड्स के बाद जो पहला काम किया था वो आर्ट ही था, तो मुझे नहीं लगता कि हमारे उठने बैठने पहनने सोने जागने कहाँ से आप शुरू करें बात, आपको आर्ट ही आर्ट नज़र आएगा। सही, और मैं समझती हूँ कि आर्ट के बगैर तो शायद ज़िंदगी बिल्कुल बेरंग सी एक चीज़ बन जाएगी, और शायद आपके इर्द गिर्द जितनी चीज़ें हैं वो कुछ भी ना रहे। अब तो आर्ट, जिसकी विजुअल आर्ट हमारी शुरू में इस पर बात हुई थी, विजुअल आर्ट्स तो बेशुमार चीज़ों में, जिसमें आर्किटेक्चर, जिसमें आपकी ये कावेंग, एनीथिंग जो क्राफ्ट और सब कुछ को कवर करता है, मुझे लगता है कि अगर हम इसको निकाल दें तो शायद दुनिया में कुछ भी नहीं रहेगा। ठीक, अच्छा अब थोड़ा सा मॉनेटरी टर्म्स में बात कर लें, कोई इतनी बुरी बात भी नहीं है। आर्टिस्ट क्या क्या करता है पेंटिंग बना के, मतलब उस पेंटिंग की मॉनेटरी वैल्यू ये सोसाइटी कैसे मुतय्यन करती है? इस वक्त अगर हम बात करें, दो तरह के तरीके हैं। एक तो वो कि वो आर्टिस्ट जो है एज एन आर्टिस्ट वो किस लेवल पर है। सही। और दूसरा तरीका ये होता है कि वो उसकी कमर्शियल वैल्यू क्या है। ओके। उसको उसका बायर कितना है। ठीक। या उसकी क्या कंट्रीब्यूशन है कंटेम्प्रेरी आर्ट वर्ल्ड में, या वो आज से बहुत सालों बाद उसने जो भी उसकी कंट्रीब्यूशन है क्या वो याद रखी जाएगी। सही। तो ये दो तरह के इस वक्त ट्रेंड्स हैं जिनमें आर्टिस्ट बहुत सक्सेसफुल भी हैं कुछ लोग एक साइड पे और कुछ दूसरी साइड पे। मैं समझती हूँ कि बेस्ट वो है जो दोनों चीज़ों के साथ हमारे साथ ले चलता है। ठीक। और उसकी कॉन्ट्रीब्यूशन दोनों तरफ एक जैसी है। तो आर्टिस्ट को अपने आप को रोकना नहीं है, वो जो भी करना चाह रहा है उसको वो करते रहना चाहिए, बजाय इसके कि वो इस तरफ ध्यान दे कि वो उसके ज़रिए कितना बना सकता है या उसकी कमर्शियल वैल्यू क्या है। लेकिन कमर्शियलिज्म इन आर्ट, ये कोई बुरी बात तो नहीं? बिल्कुल बुरी बात नहीं है, लेकिन बहुत सारी ऐसी जगह हैं जब हम कमर्शियलिज्म की तरफ इतना चले जाते हैं कि जो क्रिएटिविटी है वो बहुत कम रह जाती है, हम रेपिटेशन पर चले जाते हैं। सही। एक ही तरह की चीज़ें प्रोड्यूस करना, हम रुक जाते हैं। आर्टिस्ट का काम रुकना नहीं है, हर बार एक नई चीज़ के सामने आना। सही है। अच्छा, जो लोग इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं जो अभी तक आपके स्टूडेंट नहीं बने, बच्चे हैं अभी, उनको क्या आप एडवाइस करेंगी कि आर्टिस्ट बनना मुफीद काम है, कोई इन टर्म मॉनिटरी टर्म्स अच्छा करियर है, या ये सिर्फ शौक है? अगर आज से बहुत साल पहले ये सवाल आपसे आप
कहते किसी से भी, तो शायद वो ऐसा जवाब ना देता। लेकिन इस वक्त अगर मैं बात करूँ तो येस ऑफ कोर्स, क्योंकि इस फील्ड में जितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जितनी वैरायटी है, और जिस तरह से आप स्टूडेंट आते हैं और फिर वो ख़ुद से तलाश करते हैं बहुत सारे रास्ते, तो बहुत ब्राइट फ्यूचर है ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में। आर्टिस्ट जो हैं वो हर तरह का काम कर रहे हैं और बना रहे हैं, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना रहे हैं या उसके ज़रिए अपने आप को निखार रहे हैं। तो एक सवाल जो हम इस ट्रांसमिशन के आखिर में जो दानिश्वर लोग आर्टिस्ट यहाँ पर आते हैं उनसे लाजमी करते हैं, वो ये है कि एक शायर, एक पेंटर, एक मुसव्विर, एक मुजस्मा साज, इस माशरे में जो शिद्दत पसंदी पैदा हो गई है, हमें इख्तलाफ करने का तरीका नहीं आया, हम गाली और गोली से नीचे बात नहीं करते। मुझे ये बात अंडरस्टैंड करना है कि आप मेरे से मुख्तलिफ बात कर रही हैं और आप दुरुस्त हो सकती हैं, इसमें एक शायर, एक पेंटर कैसे कंट्रीब्यूट कर सकता है इस माशरे को सधाने में? सऊद साहब, मेरा ख्याल है ये जितने आर्ट्स की शक्लें हैं जी, जैसे मैडम ने ये भी कहा और मैं, मेरा ताल्लुक लिटरेचर से है, नसर हो या शायरी हो, ये सब एक ज़िंदगी को एक नज्म व ज़ब्त देने का नाम है और एक शाइस्तगी पैदा करने का नाम है। और जहाँ एक नज़्म व ज़ब्त पैदा हो और एक शाइस्तगी पैदा हो, वहाँ इंतहा पसंदी का सवाल पैदा नहीं होता। मैं समझता हूँ कि ये जितने भी आर्ट्स हैं, और मैं अपने डोमेन की बात करता हूँ लिटरेचर की, अगर हम माशरे के बड़े तबके को इस तरफ ला सकें, यानी उसमें चाहे वो खुद लिटरेचर क्रिएट ना कर रहे हों लेकिन लिटरेचर इंजॉय कर रहे हों, अप्रिशिएट कर रहे हों, वो शायरी को समझ रहे हों और उसको उनका ज़ौक बुलंद हो रहा हो, तो ये बजात खुद शख्सियत की तामीर का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। आपका जवाब? बिल्कुल, इनकी बात को सेकंड भी करती हूँ। और दूसरा ये कि मुझे ऐसे लगता है जैसे आर्ट एक थेरेपी है ह्यूमन, जो हम अपने साथ भी कर रहे होते हैं और जो जिनके साथ हम शेयर कर रहे होते हैं उनके लिए भी। तो एक एज एन आर्टिस्ट मैं समझती हूँ ये भी एक बहुत बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है कि हम इसके ज़रिए दूसरी लोगों की सोल्स को, या जिस तरह जिस जो भी हम उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल करें, हम उनकी थेरेपी कर रहे हैं या बेहतर इंसान बनाने में उनकी मदद कर रहे हैं। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। और अब आप लोग समझ रहे होंगे कि प्रोग्राम ख़त्म होने वाला है, हम आखिरी गाना सुनेंगे साइमा जहाँ से और प्रोग्राम ख़त्म कर देंगे, लेकिन इतने अच्छे शायर हमारे पास आए हों और हम ऐसे ही जाने दें, क्या सुनाएंगे? मैं जो आप कहें, लेकिन मैं गज़ल अगर आप इजाज़त दें तो गज़ल सुनाता हूँ। एक गज़ल आपके सामने जी, कि तस्वीरें बनाऊंगा सुखनकारी करूंगा, तस्वीरें बनाऊंगा सुखनकारी करूंगा, ऐ हिजर तेरे वसल की तैयारी करूंगा, ऐ हिजर तेरे वसल की तैयारी करूंगा, वाह वाह वाह, तस्वीरें बनाऊंगा सुखनकारी करूंगा, ऐ हिजर तेरे वसल की तैयारी करूंगा, कह दूंगा मुझे तुमसे मोहब्बत ही नहीं थी, कह दूंगा मुझे तुमसे मोहब्बत ही नहीं थी, एक रोज मैं अपनी भी दिल आजारी करूंगा, वाह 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 वाह, बहुत अच्छे। कह दूंगा मुझे तुमसे मोहब्बत ही नहीं थी, एक रोज मैं अपनी भी दिल आजारी करूंगा। और शेर सुने कि अच्छा तो यही है कि मैं कुछ भी ना कहूँ दोस्त, अच्छा तो यही है कि मैं कुछ भी ना कहूं दोस्त, करनी ही पड़ी बात तो फिर सारी करूंगा, वाह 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 वाह, अच्छा तो यही है कि मैं कुछ भी ना कहूं दोस्त, करनी ही पड़ी बात तो फिर सारी करूंगा, और मसरूफ तो रखना है तेरे हिजर में खुद को, बिछड़े हुए लोगों की आजादारी करूंगा, वाह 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 वाह, मसरूफ तो रखना है तेरे हिजर में खुद को, बिछड़े हुए लोगों की आज़ादारी करूंगा। और आखिरी शेर है कि सच ये है कि पड़ता ही नहीं चैन किसी पल, सच ये है कि पड़ता ही नहीं चैन किसी पल, गर सब्र करूंगा तो अदाकारी करूंगा, वाह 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 वाह, भाई ये शेर दोबारा सुनाए, सच ये है कि पड़ता ही नहीं चैन किसी पल, गर सब्र करूंगा तो अदाकारी करूंगा, वाह वाह वाह। अच्छा, इस प्रोग्राम का सिलसिला ये है कि हमारे जो इधर मेहमान बैठे होते हैं ना, हम इनका शुक्रिया पहले अदा कर देते हैं, फिर आखिरी कोई चीज़ सुनते हैं, उसी के ऊपर क्रेडिट्स चलना शुरू हो जाते हैं।
लेकिन मेरे पास बस शुक्रिया के अल्फाज हैं आप दोनों के लिए। आप लोग इस प्रोग्राम में आए, और शायद इस मुल्क में चंद लोगों को पता हो कि आप कितने कीमती लोग हैं। इस प्रोग्राम के तवसुत से ये बात करोड़ों लोगों तक पहुंची है। मैं ज़ाती तौर पर अपने लिए, अपनी टीम के लिए और इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए ये बड़ी इज्जत की बात समझता हूँ कि आप जैसे लायक लोग इस ट्रांसमिशन में शरीक हुए। जहाँ तक सवाल है हमारे आखिरी सवाल का, देखिए इन्होंने उस पर बात की और बड़ी दानिशमंदाना तरीके से बात की। माशरे में लतीफ जज्बे रहने चाहिए। वो लोग जो चीज़ों को खूबसूरत करके दिखाते हैं उनको जिंदा रहना चाहिए। जो शेर लिखते हैं, जो मौसम की बात करते हैं, जो रंगों की बात करते हैं, जो धुन बनाते हैं, जो गाते हैं, मैं साइमा जहां और जो हमारे म्यूज़िक के दोस्त हैं वो शायद इस बात को बुरा माने जो मैं कहने लगा हूं कि ये दौर ऐसा है कि अगर कोई तबले वाला बेसुरा हो रहा है उसको बजाने दें, इसलिए कि बहरहाल वो एक ऐसे काम से वाबस्ता है जो माशरे में मोहब्बतें बखेर रहा है, वो नफ़रतें नहीं फैला रहा, वो लोगों को करीब ला रहा है। उसका और जो इस कोई भी हिला हो सकता है, वो पेंट कर सकता है, वो शेर लिख सकता है, वो कहानी कहानी लिख सकता है, वो गा सकता है, ठीक है। और ये वाहिद मुझे लगता है, और मुझे ये भी लगता है कि मेरे गलत होने के बहुत ज़्यादा इम्कानात भी हो सकते हैं, ये तरीका है इस माशरे को तब्दील करने का, ये तरीका है इस बात को सिखाने का कि अगर आप मुझसे गलत भी हैं, मुख्तलिफ भी हैं, तो शायद आप गलत ना हो। हम मुख्तलिफ हो सकते हैं लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हमें गलत हो। बस इतनी सी बात करनी थी। आखिर में एक फरमाइश बड़े दिल से, और आपने उसी तरह वो फरमाइश पूरी करनी है। आखिर में हम आपसे मुल्तमिस हैं, दरख्वास्त करते हैं कि अब हमें धमाल सुना। जी ज़रूर, हालांकि मैंने एक गज़ल सुनानी थी लेकिन मैंने कहा चले फिर इंशाल्लाह। मेरी फरमाइश। जी जी। बहुत खूबसूरत धमाल, जैसे कि आप हमेशा सुनते आए हैं ये धमालों में से, इनको मैं आपको दो धमाले ऐसी मिक्स करके सुनाऊंगी जो समा बंधेगा। शाहबाज करे परवाज ते जाने राज दिलांदे, जीउंदे रहते लाल कलंदर मां मिलांदे।